नमस्कार दोस्तों, जितने भी मेरे साथी हैं जो रेलवे की तैयारी कर रहे हैं और जिनका डॉक्यूमेंट तैयार नहीं था, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है क्योंकि रेलवे के जो फार्म का डेट था वो बढ़ गया है। अगले 3 तारीख तक अब जो विद्यार्थी फार्म भरना चाहते हैं वो भर सकते हैं। आपको इस वीडियो में दिखाई दे रहा होगा, अगले 3 मार्च तक डेट को बढ़ा दिया गया है। आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खबर है। जो बच्चे फार्म भरने में पीछे हो गए थे उनके लिए है। जय हिंद दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको खबर पल-पल का भेटते रहे।